मौजूद सुखन है कि ज़लज़ले क्यों आते हैं। ज़लज़ला जब कभी भी रोए ज़मीन पर बरपा हुआ है, अपने पीछे एक बहुत ही बड़ी तबाही को छोड़ कर गया है। अगर हम गुज़रिश्ता चंद सालों पहले जो वक्त गुजरा है उस पर अगर हम अगेन नज़र करें तो हम देखते हैं कि 2001 में मुल्क हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ा ज़लज़ला जो है वो रोनुमा हुआ और उसमें 20,000 से ज़्यादा लोग जो है मरकर हलाक हो गए। अगर हम इसी तरह 2004 में आए ज़लज़ला जो इंडोनेशिया में बरपा हुआ एक समंदर में, अगर उस पर हम नज़र करें तो वहाँ पर लाखों की तादाद में लोग जो है वो लुकमाए अजल बन गए और मौत ने उन्हें अपनी गिरफ्त में ले लिया। और इसी तरह अगर हम मुल्क पाकिस्तान में 2005 में आए ज़लज़ले पर गौर करें तो यहाँ पर भी 1 लाख से ज़ायद लोग जो हैं वो सफाई हस्ती से बैक वक्त मिटा दिए गए। अब आया महसूस करने वाली बात यह है कि ये ज़लज़ले आते क्यों हैं, ये ज़लज़ले क्यों आते हैं, क्या वजह है। इस बात को जानने के लिए हम दीगर अक़वाम के नज़रियात को भी देखेंगे, साइंसी तहकीक को भी देखेंगे और सबसे मोतबर, सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल हमारी बाइबल मुक़द्दस, उसमें से हम सीखेंगे कि आया कलाम इलाही हमें उसके बारे में क्या फरमाता है। कुछ कदीम ज़माना की अक़वाम इस बात का जो है वो ख्याल पेश करती थी कि एक बड़ी कवी तवील और अरीस छिपकली जो है उसने अपनी पुश्त पर ज़मीन को उठाए हुए है और जब वो छिपकली हरकत करती है तो उसकी हरकत करने के इवज़ ज़मीन हिलती है। इसी तरीके से हिंदू देव बलाए इस ख्याल को पेश करते हैं कि अपना तस्वर इस चीज़ के लिए पेश करते हैं कि जो ज़मीन को एक गाय ने अपने 2 सींगों पर उठाया हुआ है और जब वो थक कर अपना सींग बदलती है तो ज़मीन हिलती और ज़लज़ला रोनुमा होता है। इसी तरीके से कुछ लोग इस बात का अकीदा रखते हैं कि नाफरमान लोगों को सिखाने के लिए, अपनी तरफ फिर दोबारा लौटाने के लिए खुदा जो है वो ज़लज़ला बर्पा करता है और ज़मीन को हिलाता है ताकि मेरे लोग डर कर मेरी तरफ, मेरी हमदो सना करें, मेरी तरफ फिर लौट आए। लेकिन साइंस ने इन तमाम तर चीज़ों की नफ़ी करते हुए इस बात को बता दिया कि ज़मीन जो है उस पर ज़लज़ले आने की 2 बड़ी वजूहात है। एक कि जब आतिशफिशा पहाड़ जो है वो फटता है और लावा जो है बहुत कसीर तादाद में बाहर निकलता है तो उसकी इवज़ क्या होता है जी, ज़लज़ला बर्पा होता है, रोनुमा होता है। और ज़मीन का एक ख्याल ये भी पेश किया जाता है कि ज़मीन की जो प्लेटें हैं वो प्लेटें जब आपस में टकराती हैं तो उन प्लेटों के नीचे एक पिघला हुआ माया टाइप एक मादा जो है वो पाया जाता है और जब वो हरकत में अपना इजाफा शिद्दत जो इख्तियार करता है तो ज़मीन पर एक करंट पैदा होता है। उस करंट के इवज़ जो है ज़मीन हिलती और ज़मीन पर ज़लज़ला बर्पा होता है। लेकिन बाइबल मुक़द्दस इस चीज़ के बारे में हमें वाज़िया दलील पेश करती है कि जो ख्याल पेश किए गए हैं उनके मुताबिक ज़लज़ले नहीं आते। ये ज़मीन पर जो छिपकली ने ज़मीन को अपनी पुश्त पर उठाया है उसके हिलने के इवज़ ज़लज़ले नहीं आते, बल्कि जो सींग बदलने से, जो गाय अपना सींग बदलती है उससे ज़लज़ले नहीं आते, बल्कि प्लेटों के अप डाउन होने से जो है ज़लज़ले नहीं आते। बल्कि ज़लज़ले क्यों आते हैं हम कलाम मुक़द्दस की रोशनी में से देखेंगे। अगर मत्ती की इंजील उसका 24वां बाब हम पढ़ें तो वहाँ पर हमें इस बात की वाज़िया दलील मिलती है कि मसीह यस्सु जब अपने शागिर्दों के साथ लोगों को तालीम देते और जगह व जगह जाते थे तो वहाँ पर लिखा है कि एक बार वो जैतून के पहाड़ पर बैठे तो उसके हवारियों ने, उसके शागिर्दों ने उससे पूछा कि ए मसीह, ए इब्ने दाऊद, तू हमें बता कि तेरे फिर वापस आने के, तेरी आमद सानी की साइन क्या होगी और दुनिया की आखिर होने का क्या निशान होगा। तो उस वक्त उन्होंने कहा कि खबरदार लोग तुम्हें गुमराह ना करें, क्योंकि बथेरे मेरे नाम से आएंगे और तुम्हें बताएंगे कि मैं जो हूँ मैं मसीह हूँ, लेकिन आप लोगों ने उस चीज़ पे बिलीव नहीं करना। उन्होंने कहा कि ऐसा होगा कि कौम पर कौम, सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी, जगह जगह कहत पड़ेगा और काल और गुंझाल आएंगे। तो यकीनन आज जिस तरह आप देखते हैं, आपको सुनने के लिए मिलता है न्यूज़ चैनल्स पर, इंटरनेट पर आपको ये खबरें मिलती हैं कि जो ज़लज़ले और भूंचाल उसमें इजाफा होता ही चला जा रहा है, तो ये किसी और चीज़ के वजह नहीं बल्कि जो बात बाइबल मुक़द्दस में लिखी है उन बातों का पूरा होना ज़रूर है। तो यकीनन अब मसीह यस्सु की आमद बहुत ज़्यादा करीब आ चुकी है।
اب ان قریب ہی وہ آنے والے ہیں، کیونکہ اس کی بابت پہلے ہی انہوں نے بتا دیا تھا کہ جب میں آؤں گا تو زلزلے اور بھونچال آئیں گے، زمین جو ہے وہ ہلائی جائے گی، آسمانی قوتیں ہلائی جائیں گی۔ تو یقیناً وقت بہت ہی نزدیک آ چکا ہے، تو ضرورت ہے ہمیں کہ ہم اس خداوند خدا کو اپنا شخص نجات دہندہ قبول کریں، اس کے قدموں میں آئیں اور اس پر ایمان لائیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس پر ایمان نہ لائیں اور ایسے ہی کسی زلزلے کی نظر ہو جائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ان زلزلوں کی نظر نہ ہو بلکہ آپ اڑ کر ان کا استقبال کرنے والوں میں شرکت حاصل کریں، تو ضرور ہے کہ آپ مسیح یسوع کو اپنا شخص نجات دہندہ قبول کریں۔ تو یقیناً اس ویڈیو کے وسیلہ سے خدا آپ کو مجھے بھاری برکت دے۔ گاڈ بلیس۔